नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम विशाल है। दोस्तों आज मैं आपको ये वॉल्यूम कंट्रोलर की वायरिंग बताऊंगा। दोस्तों आप इसे किसी भी एम्पलीफायर बोर्ड में यूज कर सकते हैं। दोस्तों ये बहुत ही इजी वायरिंग है। मैं इजी तरीके से आपको बताऊंगा। मैं एक ड्रॉ करके आपको समझाऊंगा कि इसकी वायरिंग आप कैसे करते हैं। तो मैं अभी ड्रॉ फटाफट जल्दी से बना लेता हूँ कि वीडियो ज़्यादा लंबी। दोस्तों ड्राइंग कंप्लीट हो गई है। दोस्तों मैं बता दूं, ये वॉल्यूम कंट्रोलर है, ये आपका बोर्ड और ये ऑडियो जैक है। दोस्तों इसकी वायरिंग में बताऊं दोस्तों, ये दोनों आप ये और ये इन दोनों में से आप कोई सा भी पॉइंट दोनों जोड़ने हैं। दोस्तों मैं बता दूं आपको, ये इस तरह से जोड़ने हैं। आप देख रहे होंगे वीडियो में, ये इस तरह से जोड़ देने हैं। तो मैं इसको जोड़ देता हूँ। दोस्तों इसमें ऑडियो बोर्ड और ऑडियो जैक का दोनों ग्राउंड एक में जाएगा। तो हम ऐसे कर लेते हैं। ये दोनों ग्राउंड है दोस्तों, सॉरी, ग्राउंड लेफ्ट एंड राइट। दोस्तों बोर्ड का लेफ्ट और राइट इसमें जाएगा और ऑडियो जैक का लेफ्ट राइट इसमें जाएगा। तो मैं ले लेता हूँ, ये एक इसमें ले लिया और ये इसमें ले लिया और ये इसका इसमें ले के और ये इसमें ले। दोस्तों वीडियो पूरी वायरिंग कंप्लीट हो गई। दोस्तों ये वॉल्यूम कंट्रोल पूरा काम करेगा, किसी भी एम्पलीफायर बोर्ड में आप इसे यूज कर सकते हैं। दोस्तों वीडियो कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताएं। थैंक्स फॉर माय वॉचिंग वीडियो।